11 जुलाई 2006 शाम के 6:24 हो रहे थे। चर्चगेट से उत्तर की ओर जा रही मुंबई की लोकल ट्रेन के फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में खार रोड सांता क्रूज के बीच अचानक से एक तेज धमाका हुआ। अभी कोई कुछ समझ पाता कि बांद्रा खार रोड के बीच भी एक लोकल ट्रेन के फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में धमाके की खबर आई। फिर तो 11 मिनट के अंदर एक के बाद एक कुल 7 धमाके हुए। ये सभी बम के धमाके थे जिन्हें प्रेशर कुकर में रखकर ब्लास्ट किया गया था। इन बम धमाकों में कुल 189 लोगों की मौत हो गई थी और 824 लोग घायल हो गए। 11 जुलाई 2006 को यह दुर्घटना हुई। आज इस बात को 17 साल हो गए हैं, लेकिन आज भी जब भी हम इस दुर्घटना के बारे में बात करते हैं या सोचते हैं तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि उन आतंकवादियों का ये मानवता पर एक हमला था। और इसके साथ जब हम उन लोगों के बारे में सोचते हैं जिन्होंने अपने किसी परिवारजन को इस दुर्घटना में खोया था, तो बहुत दुख भी होता है। इस घटना में 179 लोगों ने अपनी जान गंवाई और 824 लोग घायल हुए थे। दोस्तों, आज के हमारे जो मेहमान हैं, आज के हमारे जो रियल लाइफ हीरो हैं, ये उन्हीं 824 में से एक है। यह हमारा सौभाग्य है कि आज वो हमारे साथ हैं और हमसे बात करने वाले हैं। आज ये हमारे साथ अपनी उस दिन की आप बीती शेयर करने वाले हैं और किस तरह इस घटना के बाद उन्होंने अपने जीवन को बिल्कुल एक ट्रांसफॉर्म सा कर दिया और मौत के मुंह से बाहर निकलकर आज एक सक्सेसफुल प्रोफेशनल बन गए हैं। और इनकी ये कहानी सुनने के बाद हमें ये महसूस हुआ कि ये जो इंसान है, ये कोई और नहीं बल्कि मौत के मुंह से बाहर निकल कर आने वाला एक मिरेकल मैन ही है, या जिन्हें हम मृत्यु पर विजय पाने वाला यानी मृत्युंजय कह सकते हैं। दोस्तों, हमारे जीवन में भी कई सारी मुसीबतें आती रहती है, लेकिन इनके जीवन की कहानी सुनने के बाद किस तरह इन्होंने अपने आप को इस दुर्घटना से बाहर निकाला, हमें हमारी मुसीबतें बिल्कुल छोटी सी, बहुत सूक्ष्म नजर आती है। हमारी आशा है कि इनकी कहानी से आप भी बहुत ज्यादा प्रेरणा लेंगे। तो आइए मिलते हैं हमारे आज के रियल लाइफ हीरो से, जो कि आज मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल सर्विसेज में सीनियर एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेसिडेंट के रूप में अपनी सेवा प्रदान कर रहे हैं। आइए मिलते हैं ऋषि बोबरा से। ऋषि, वेलकम टू आवर चैनल कहानी हम सब की। बहुत खुशी है आज ऋषि आपको यहाँ पर बुला करके। एंड हमने बहुत सारी बातें आपके बारे में सुनी है और आज मौका मिला है आपके जीवन के बारे में जानने का। It's a great pleasure, to meet you, and I'm sure our viewers also will be very, very keen to know about your life and to learn a lot of things about your life, Rishi. So, welcome first of all to कहानी हम सब की। श्रेया एंड मनीष, बहुत बहुत धन्यवाद मुझे ये चैनल पे आमंत्रित करने के लिए। और मैं आशा करता हूँ कि मैं कुछ चीजें ऐसी शेयर कर पाऊंगा जी। जो जिससे लोग प्रेरणा पा सके। आई born in Mumbai, अच्छा। but brought up in a small place in Rajasthan called Pratapgarh. And I was a good student, always stood first or second in the class. और जैसा कि पुराने टाइम में we didn't have TV, we हाँ, didn't have mobiles. So the only way, you could enjoy life was to be out in the street playing along with the friends. absolutely. And study that point in time was least of the concern. Okay. तो पूरा बचपन जो है मौज मस्ती में बीता, दोस्तों के साथ गलियों में खेल खेलते हुए। अरे वाह। हाँ, गलियों में खेल खेलते हुए। और आज भी उन वो यादें यादें मन में ताजा है और बिल्कुल। ऐसा मन करता है कि वापस वो पुराना दिन लौट आए। और एब्सोल्युटली। तो इससे क्या इम्पोर्टेंट है कि एक चीज हम लोग ये सीख सकते हैं कि लाइफ में ये जो छोटी छोटी चीजें हैं, है ना, ये बहुत मैटर करती है कि इनको कैसे लेके कैसे जिया जाए।
बिल्कुल। These are very, very important things. Rather than chasing very big dreams, the pleasure of lives and enjoying small things. क्या Okay, बात है। that's, I mean, when I reflect back on childhood, I think the smallest things like playing marbles, playing cards, playing Saap City, Ludo, cricket. I यस। mean, I would kind of exchange maybe, billions of dollars to get that, if I could, to get that time back. Yeah. So much एब्सोल्युटली। of memory is still fresh in that moment. बिल्कुल। और और जो as a child I was you know I thought was aggressive and aggressive and always ambitious to achieve अच्छा। something, to अच्छा। achieve something life. But I was kind of a socially, I mean, could jail only with a certain set of people. Okay, I still ओह। remember. Yeah, so out of maybe about 30 people in the class, I in the class in a very formal setting, I had only few friends. But ओके। out in the street near my neighborhood, I had a lot of friends. अच्छा। So now I'll reflect back and try to figure out why that was probably, the point could be that I struggled to be myself in a formal setting and was more of myself in a very natural setting. ओह ओके। I was not satisfied with status quo. तभी मुझे, ओके। हाँ, जिंदगी में ये क्लियरिटी तो नहीं थी कि बड़ा होके क्या करना है। हाँ हाँ। जो भी जहां पे भी मैं था ना, वो चीजों से सेटिस्फाइड नहीं था। ओके। मुझे क्या करना है ये नहीं पता है, पर मुझे कुछ अच्छा करना है, यहाँ से आगे बढ़ना है। और वो हमेशा से बहुत क्लियर था। ओके। हाँ, ओके। career choices or to be in Bombay, these things came much later. But I think ऑलराइट। the precursor to where I am today was that I wanted to achieve something in life, and I kept pushing on myself. So ऑलराइट। that was something was I think was genetically coded. And ऑलराइट। also, I've since childhood I've been very hardworking, and I think some part of that I inherited by watching my both the parents. ओके। My father has his own business, and I have seen him since my childhood, slogging even at small village from 9 in the morning till 10:30 in the night. ओह। Okay, ओह। and still at the age of 70 he continues to work that way. So some of my hard working habit, okay, I think I can trace back to my observation about my father. And both loving parents had a very nice childhood, surrounded by a good set of friends, like a free ब्रिलियंट। bird. And that's how the childhood has been. So then after schooling, how did you decide on what could be the stream and the higher education? How did that take shape? I went on to do BSc in mathematics. अच्छा। ओके। So that was 3 year college, and then 1996, okay, I हाँ completed my graduation BSc. A lot of people from my native place हाँ। uh, used to do CA, Chartered Accountant. ऑल Uh, राइट। ऑल राइट। CA is a commerce centric course, okay, the करेक्ट। commerce. Now, but what used to happen then and still that if you are a commerce student, for appearing for CA, for enrolling for CA, you needed 50%. Okay. ऑल But राइट। if you are from other stream, you needed 60%. So I had that number. So I enrolled for CA, and that's how I came to Mumbai. ओके। Okay. ऑल राइट। Now Mumbai is, वो बोलते हैं ना कि अक्कल है ना बादाम खाने से नहीं आती है, मतलब तो धक्के खाने से आती है. तो हाँ। I used to think I am king of the world, and Bombay actually made me learn and unlearn a lot of things. Now that there are 3 4 challenges, I was new to the city, so you have to figure out the ways of dealing with the city and people around it. राइट। So, that kind of that style, that kind of that body language, Bombay is very different from other places, especially during those days. So it यस। took some time to get used to the way of working of this city. So that was the challenge. No, that was the easiest challenge to do, to achieve. But the 3 big challenges which I took some time was number one, to overcome this the kind of challenge of being comfortable with English as a language. हाँ। Okay, so
And third challenge was that, I was a science student, and हाँ. uh, the CA is commerce centric course. Absolutely. So the challenge was to get comfortable with commerce and also that too in English. Yes. It took me a hell lot of time, okay, to overcome, especially the English challenge. I Correct. still remember, my initial this thing struggle with the English, that no, it used to take roughly about 8 hours to read one page, वो. okay, of that study module, because entire thing beyond ABCD and certain elementary words, I didn't have any this thing association with English. I cleared first group of intermediation exam in first attempt, cleared second group of final exam in the first attempt, क्या बात है. and it took me a lot of time, three attempts to clear the First part. first part of the final exam. And that period of three, three attempts was, I would rate as one of the most challenging part of my life in Mumbai. After doing CA. जी. Okay. I mean, it's very interesting story that how I discovered my passion. What happened is, after doing CA, as a CA would do, uh, I joined an auditing firm, हाँ. okay, named Aneja Associates, which was into internal auditing. अच्छा, कहाँ कहाँ पर थी ये? ये बॉम्बे में ही थे. ओके. ठीक है. Okay. वहां पे मैं 1.5 साल था, हाँ. और 1.5 साल के बाद मैंने चेंज करके ICICI प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड में मैंने ज्वाइन किया. अच्छा. अच्छा. तो वहां पे मैंने रियलाइज किया है कि मेरा जो पैशन है, दैट हाँ. लाइज इनटू सेल्स. अच्छा. और ये कैसे, ये रियलाइजेशन कैसे हुआ? देखो कैसा है कि, मतलब, आई एम probably over the period now I know that I crave the attention. अच्छा. हाँ. तो मुझे लगता है यार, वहाँ पे सेल्स वालों को देख के लगता है कि उनको इतना सब कुछ पूछते हैं, मुझे तो कोई पूछता नहीं है, मैं ऑडिट करते रहता हूँ. And that could probably be the trigger. Okay. अच्छा. Okay. But when I started to think about it seriously, हाँ. then, and self discovery also led to the conclusion that I love to be with people. Okay. Okay. I love to be with people. Though my childhood experience suggested, reflected back on how I interacted with with my colleagues in hostel or in the workplace. हाँ. Then I found myself to be a little outgoing, and I thought I'm better placed to be at the front end rather than being at the back end. Okay, अच्छा. so that's अच्छा. and I should take the charge. Okay, that's where I decided to be in the sales. और जब मैं रिफ्लेक्ट करता हूँ ना, जी. तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं जहाँ यहाँ पे इसके लिए, क्योंकि मैं ना फ्यूचर के बारे में ज्यादा सोचता नहीं, चिंता नहीं करता हूँ. अच्छा. ओके. ओके. मतलब ऐसा लगता है कि जैसे जैसे, rather than getting too much worried about and thinking about what will happen in future, हाँ. जैसे जैसे सिचुएशन सामने अनफोल्ड होगी उससे डील करेंगे, रास्ता बिल्कुल. खोजेंगे, बिल्कुल. आगे बढ़ेंगे. बिल्कुल. So that zeal of kind of being at what I am, and then looking the day with renewed energy and renewed vigor is what is propelling me forward. I don't worry too much about कि यहाँ से 2 साल के बाद क्या होगा, 1 साल के बाद. अभी जो सिचुएशन है उसको कैसे बेटर नेविगेट करते हैं, लेट्स सी वेयर लाइफ टेक्स. Absolutely. Absolutely. Great. So then after that, किस तरह से ये सेल्स की जर्नी, आई एम श्योर 18 साल जब आप बोल रहे हैं कि आपने सेल्स में है, तो बहुत सारी बातें हुई होंगी. कुछ आपके एक्सपीरियंसेस, कुछ आपकी लर्निंग प्लीज शेयर कीजिए. तो जब मैंने डिसाइड किया कि मैं सेल्स में जाऊंगा, तो फिर हाँ. मैंने बोला कि मैं उसको ढंग से करूंगा. हाँ. और उसके लिए देन आई थॉट ऑफ अगेन joining educational institute, and that's where I started pursuing MBA. अच्छा. ओके.
and then I did it from UK Lancaster University. That was 1 year executive MBA. All right. Here for about a year. Okay. I came back from UK in 2005. It was one Okay. year. I left for UK in 2004 and came Huh, back in 2005. huh. And after coming from UK, the first job, okay, that I uh, had or still have is Motilal Oswal Financial Services. ओके, ओके। बहुत लंबी इनिंग्स आपकी रही, इसका मतलब अभी तक मोतीलाल ओसवाल के हाँ, साथ। वाह। तो 17 साल हो गए हैं मोतीलाल ओसवाल में और सेल्स करते करते। अमेजिंग। तो अभी मेरी शुरुआत यहाँ पे सेल्स से हुई और मुझे पहला जो असाइनमेंट दिया गया था वो हाँ। था एक प्रोडक्ट जो नॉर्मली 50 लाख की टिकट साइज पे पहले कंपनी बेचती थी, जी। उसको 5 लाख की टिकट साइज पे एक डिफरेंट कस्टमर सेगमेंट में लॉन्च करने के लिए दिया गया था। अच्छा। ओके। दैट वाज माय फर्स्ट असाइनमेंट। ऑल राइट। Okay, and that's where I started my journey, and we are able to do reasonably well. Me and one girl was part of that initiative. ओके। And in years' time, we were able to do reasonably well with respect to that initiative. Okay, and वंडरफुल। then probably one of the biggest, the biggest turning point in my life came when in I think it was 2006. Okay, हम्म। there was serial blast in Mumbai, local trains. हाँ, हाँ, हाँ। यस। तो मैं शाम को ऑफिस से आ रहा था। हाँ। आई डोंट रिमेम्बर द एग्जैक्ट डेट नाउ, 13 या कुछ ऐसा कुछ डेट था, 13 जुलाई का महीना था, बारिश। जी। जी। इट वाज drizzling ऑन दैट डे एंड यस। क्या हुआ था कि मेरी जो पहली डॉटर है तनिषा, हाँ। उसकी बर्थ शी born on in the month of March 2006. ओके। ओके, और वो उसका बर्थ हुआ था उदयपुर में जो उसके नानी का घर है। ओके। हाँ, और वो 3 महीने के बाद में उसको हम यहाँ बॉम्बे लेके आए थे। अच्छा। After that initial phase of the delivery of my wife, और वो 3 महीने और एक हफ्ता हुआ होगा उसको आए हुए। और हाँ। उस दिन मैं थोड़ा ऑफिस से जल्दी फ्री हो गया था, तो मैं सोचा कि मैं जल्दी निकल जाता हूँ जी। और उसके साथ खेलेंगे। बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, तो फिर मैं जनरली क्या था कि ऑफिस से है ना, मैं पैदल चल के स्टेशन आता था। ऑफिस यूज टू बी एट चर्च गेट, अच्छा। बजाज भवन में, ओके। नरीमन पॉइंट में। जी। जी। वहां से स्टेशन, चर्च के स्टेशन 15-20 मिनट का रास्ता हुआ करता था ऑन द फुट। हाँ। तो मैं चलते चलते आया वहां पे एंड आई हाँ। हैड आइसक्रीम ओके ऑन द वे। हाँ। स्टेडियम में बॉर्बन, उसके नीचे पारसी डेयरी है, जी। जी। दैट आइसक्रीम। और फिर मैंने वहां पे शायद आई थिंक 5:30 बजे ऐसा कुछ कोई ट्रेन था, लोकल हाँ। ट्रेन, आई हाँ। थिंक fast train that I, oh, fast or maybe slow, I don't exactly remember. I boarded that train. हाँ। तो थोड़ा यंग थे तो ये था कि विंडो सीट पकड़ेंगे। ओके, तो क्या होता था कि अब ट्रेन में 3 फर्स्ट क्लास के डिब्बे होते हैं, हाँ। एक हाँ। मिडल में और एक फ्रंट और एक बैक में। जी। क्या होता है कि मिडल वाला थोड़ा खाली होता है, हाँ। क्योंकि लोग जो आगे से चढ़ते हैं वो आगे बैठ जाते हैं, पीछे से आते हैं। वेरी रेयरली पीपल डू वॉक टू द मिडल वन टू एंड फॉर बोर्डिंग द ट्रेन। जी। तो मैंने सोचा वहां जाता हूँ मैं, एंड देन व्हाइल ट्रेन वाज कमिंग टू द हाँ। स्टेशन, देन आई जम्प्ड इन एंड आई ट्राई टू कैच द विंडो सीट। पर विंडो हाँ। सीट पे कोई बैठा हुआ था, हाँ। मैं उसके पास बैठा एंड आई बॉट मिड डे पेपर ओके। और स्टार्टेड रीडिंग मिड डे पेपर। थोड़ा जी। मैं इन्वॉल्व हो गया तभी, है ना, वहाँ तभी मिड डे पेपर बेचने वाला ट्रेन के डिब्बे में आता था। तो मैंने एक लिया पेपर और मैं हाँ। पढ़ने लगी। और जब ट्रेन चली तो रियलाइज नहीं किया, लेकिन फिर बाद में व्हाट आई रिमेम्बर नेक्स्ट इज दैट सम
I don't exactly remember what happened, but I found myself into uh, raising my hand. और मैंने जब देखा तो मतलब सब जगह आसपास, मतलब सब पूरा, आई थिंक सब काला काला था, कुछ जल रहा था इतना सब। ओ माय गॉड। हाँ, एंड देन मैंने लुक्ड एट माय फिंगर्स। तो ये थोड़ा फिंगर जो है ना, ऐसा, मतलब दीज दीज आर नॉट देयर एज ऑन टुडे, बट वो टाइम था और वो थोड़ा सा वो थोड़ा सा क्या बोलते हैं, आई थिंक दे वर शैटर्ड। ओ माय गॉड। हाँ, और फिर मैंने पास में देखा, जो मेरे पास में विंडो सीट पे बैठा था, तो देखा कि आई थिंक ही वाज गॉन। ओके, दैट्स स्टिल आई रिमेम्बर। And then I looked here and then figured out that I couldn't figure out it was a blast. But इतना तो पता चल रहा था कि मुझे लगा इनिशियल कि कुछ एक्सीडेंट हुआ है ट्रेन का। ओके, ट्रेन का एक्सीडेंट हुआ। और व्हेन आई लुक्ड एट माई सेल्फ, आई फाउंड माई सेल्फ टू बी लिल, मतलब पूरा ऐसा काफी लग गया था मुझे। और काफी लग गया था, और मुझे मतलब आई डेंट हैव एनी एनर्जी। ओके, but I felt that the entire energy got drained out. But that's where I'm being Jain. Okay, हमको बचपन से सिखाया गया है कि कभी भी प्रॉब्लम हो तो एक नौकार मंत्र होता है, मतलब जी। दैट वो बोलना चाहिए। So that first thing came into my mind, and I started chanting that mantra. ओ Okay. अच्छा। So probably, subconsciously, consciously, that gave me courage. Okay. Then I raised my hand. तो तभी तक है ना, बहुत सारे आसपास जो स्लम्स थे और दूसरे लोग वहां पे जी। वो अपना ये डब्बे के पास आ चुके थे, हाँ। ट्रेन के। एंड next what I remember is that they were trying to pull me out of that rubble. Okay, and I think मैं क्या कॉन्शियस हो रहा था, अनकॉन्शियस हो रहा था, ऐसा सब पूरा वो एपिसोड चल रहा था। अच्छा। उसके ओ। बाद में मुझे निकाल के फिर उन्होंने ट्रैक पे सुलाया, एंड दे वर ट्राइंग टू फीड मी वाटर। अच्छा। हाँ, और फिर उसके बाद में आई थिंक लास्ट नेक्स्ट विच आई रिमेम्बर दैट कि उसमें उन्होंने मुझे एक जो ट्रक में सब्जी का ट्रक है उसमें लेटाया। ओके। सब्जी के ट्रक में। हाँ, मतलब वो रहता है ना वहाँ पे, हाँ। जिसमें आप सब्जी कैरी करते हैं। जी जी। और मेरे को लगता है कि मेरे अलावा भी उसमें दो तीन लोग और थे, क्योंकि मुझे अभी भी याद है कि एक जन का जो पाँव है मेरे नाक पे लग रहा था बार बार, एंड देन आई ट्राई टू उसको हटाने की कोशिश कर रहा था। ओ ओ। हाँ, फिर क्या हुआ कि आई वाज लिटिल कॉन्शियस एंड माय माइंड वाज वर्किंग, ओके, टू सम एक्सटेंट। तो जब वो टेम्पो चलना चालू हुआ, तो व्हाट आई सेंस्ड इज कि वो टेम्पो है ना, एक फ्लाईओवर के ऊपर से जा रहा है। हाँ। अच्छा। तो हाँ, तभी मुझे ऐसा पता था कि बॉम्बे में एक ही जगह एक ही ऐसा हॉस्पिटल है जिसके पास फ्लाईओवर है, वो है जेजे। हाँ हाँ। जेजे फ्लाईओवर जो है, जेजे जी हॉस्पिटल। जी व्हाट आई जी। सेंस इज दैट दे आर टेकिंग मी टू जेजे हॉस्पिटल। हाँ। लगा है काफी। और लेकिन वो मुझे जेजे नहीं लेके गए, तो मुझे केएम में लेके गए थे। ओके। ओके। हाँ, तभी वो है ना मोबाइल, आए हुए 2-3 साल ही हुए थे, और मेरे पास में एक मोबाइल था। हाँ। हाँ, तो क्या होता है कि थोड़ा टाइम ही हुआ था, लेकिन स्टिल मुझे कुछ है ना लैंडलाइन के नंबर याद थे, और वो मोबाइल काम करना बंद कर दिए थे। तो जेजे हॉस्पिटल के पास में मेरी मौसी रहती है, अच्छा। तो मुझे उनका लैंडलाइन का नंबर मुझे याद था। तो वहाँ पे केईएम हॉस्पिटल में एक रेसिडेंट डॉक्टर थे। जी। ओके, तो आई रिक्वेस्टेड हिम सेइंग दैट ये नंबर पे आप फोन लगाओ। उसने बोला मोबाइल काम नहीं कर रहा है। मैं बोला मुझे याद है हाँ। लैंडलाइन नंबर। लकीली क्या हुआ, वो लैंडलाइन नंबर पे लगा, और लगा, फोन हाँ। लग गया। ओके, और उसके पहले वो मेरा है ना, वो चेस्ट एक्सरे कर चुके थे, और दे ट्राइंग टू स्टेबलाइज मी। और फिर जब वहाँ रिलेटिव्स को खबर लगी, अ, तो दे स्टार्टेड कमिंग इन। और सबसे चमत्कार की बात क्या हुई, आप जी। मतलब यू वॉन्ट बिलीव कि कई मुझे सबसे ज्यादा लगी थी लंग्स में। अच्छा। मैंने बोला आइसक्रीम मैंने खाया था। हाँ हाँ।
तो मुझे जब ये ब्लास्ट हुआ तो मुझे वॉमिट हुआ, और वॉमिट बाहर नहीं निकल के वो अंदर ही हुआ। ओ हाँ, हाँ। तो मेरे लंग्स सारे चौक हो गए पूरे। और माय दूसरा क्या गॉड। था कि तभी है ना, जो ट्रेन होती है उसमें पीछे, वो पहले पुरानी ट्रेन में जाली हुआ करती थी, हाँ हाँ। वो जाली रोल होके मेरे मुझे पीठ में घुस गई थी पूरी। ओ ओके, सो एंड दैट वाज टचिंग माय लंग्स। ओके, तो द इमीडिएट रिक्वायरमेंट वाज दैट आई हैड टू बी पुट आउट ऑफ डेंजर। लकीली क्या हुआ कि केईएम में, वहां पे जो आईसीयू था, जी। वहां पे देवर 8 बेड्स एंड आई थिंक ऑल ऑफ देम वर occupied. Okay. ओहो। What happened is that the in charge, one of the in charge of their this lungs department happened to be my cousin. ओ अच्छा। और वो मुझे, मतलब कभी मैंने सपने में भी किसी को पता भी नहीं था। तो ही हैपन टू बी माय कजिन। ओके, एंड ही टुक, उसको पता चला, वो भी हॉस्पिटल दौड़ के आया। ओके, एंड देन ही टुक चार्ज ऑफ माइन, एंड इमीडिएटली मुझे इतना ध्यान है कि उसने मेरे मुंह में ट्यूब डाला, हाँ मेड मी वॉमिट। हाँ। उसके बाद में मैं अनकॉन्शियस हुआ, अच्छा। और उसके बाद में मेरी आंख खुली 13 दिन के बाद में। ओ माय गॉड, 13 डेज अनकॉन्शियस थे? मतलब मे बी कॉन्शियस, बट मुझे वो 13 दिन का स्टोरी मुझे खुद को पता नहीं है क्या एक्सपीरियंस हुआ, बट आई हर्ड इट फ्रॉम अदर पीपल। दे सेड दैट यू वर पुट ऑन द वेंटिलेटर फॉर 13 डेज। माय गॉड। और अभी भी फ्रेंड्स जो तब आए थे वो डिस्क्राइब करते हैं कि हम यही सोचे थे कि या तो इसको ठीक कर दे या उसको उठा ले। आई वॉज सो मच इन द पेन। माय ओके, आई गॉड। वॉज मैं आपको क्या लगता है, जब ये आपको लगती है ना, तो वहां पे सबसे ज्यादा पेन होता है जहां पे आपको, मतलब वो आपको फील होता है जहां पे आपको सबसे ज्यादा दर्द हो रहा जी है। जी। लंग्स में मुझे काफी वो अनकंफर्टेबल महसूस हो रहा, तो आई वॉज मोर वरीड अबाउट इट। बट व्हेन दे सॉ मी, एंड फ्रॉम टॉप टू बॉटम आई वाज इनटू बैंडेज। माय गॉड। तो यू नो दे स्टिल से दैट कि उस दिन तो हम यही बोल रहे थे कि यार, मतलब तकलीफ देखी नहीं जा रही है इसकी, तो या तो इसको ठीक करो या इसको उठा लो अभी। I mean, that was the situation. And after 13 days, they shifted me from, my family shifted me from KEM hospital to Bombay Hospital. अच्छा अच्छा। Okay. And what I hear from a lot of people is that the support from my family, my friends, and my office was unparalleled during that tough time. Okay. Motilal ji himself, who is the owner of this company, जी। used to come to hospital at least once in 3 days, ओ okay, to meet me. And he had also put in one dedicated person to to help my parents. Okay, क्योंकि पेरेंट्स तो राजस्थान में है और यहाँ पे आए, जी तो सपोर्ट वाज एक्सीलेंट फ्रॉम फैमिली, फ्रॉम द ऑफिस एंड फ्रॉम द फ्रेंड्स। ओके, ओके, 13 दिन के बाद मैं बॉम्बे हॉस्पिटल शिफ्ट हुआ। जी। और फिर मुझे लगता है 2-3 दिन के बाद में फिर देन स्टार्टेड started to gain the consciousness, and that's where I started to feel realize what happened to me। और तब भी मुझे, मतलब वो ट्रॉमा में इतना था, मुझे ऐसा लगता था कि मतलब कोई एक्सीडेंट हुआ है या फिर कोई शायद पाकिस्तान ने इंडिया पे अटैक किया है ना। आई थिंक इट वाज जस्ट दैट योर माइंड मैन्युफैक्चर्स बिल्कुल ऑल ऑफ दैट स्टोरी। बिल्कुल बिल्कुल So that बिल्कुल। used to play a lot of such things in my mind। और फिर जब धीरे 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 मैं और कॉन्शियस हुआ तो रियलाइज हुआ तभी मुझे पता पड़ा कि एक्चुअल में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था। आफ्टर मैं भी 20-25 days आफ्टर आई वेंट थ्रू दैट इंसिडेंट, मुझे तब मालूम पड़ा कि मतलब वो क्या इशू हुआ था। बाप ओके, रे। and people started sharing that how my family, my friends, and the office supported me, and that gave me a lot of courage। Okay, and you know मुझे तभी लगा यार कि मतलब मुझे कैसे भी इससे बाहर आना है। ठीक है, और फिर उसके बाद में 6 से 7 ऑपरेशन हुए मेरे। ओहो। एंड आई स्टिल कैन रेज, पूरा ये जो जी। हाथ है खुल गया था। ओ माय गॉड।
तो फिर पूरा क्राफ्टिंग करके दे दे मेड इट वॉकेबल. And I still today I can raise. It's little immobile. I can raise my hand like to this extent only. और फिर ये फिंगर भी इम्प्यूट किया था वहाँ पे अपना हॉस्पिटल में. अच्छा. Lot of injuries are there, but what happened is that since I was reading the newspaper on that day, it was हाँ. in front of my face. हाँ. कि तो शार्पनेस जो उड़े होंगे वो मेरे मुंह पे लगे नहीं. हाँ. और मैं पेपर ऐसे पढ़ रहा था, तो जो जो फिंगर से मैंने पेपर पकड़ा था उसमें हाँ. कुछ. ओके. और ऑलराइट. जो थोड़े लूज थे या हवा में थे, दे गॉट शेटर्ड. तो ये यहाँ पे भी जॉइंट निकल गए हैं 2 उंगली में, और ये यहाँ पे भी ये 2 फिंगर अल्टीमेटली दे टू एम्प्यूट बिकॉज ऑफ द फियर ऑफ गैंग्रीन. आई नो. हाँ. हाँ. Okay, so that's what happened, and I was in the hospital for about about maybe 50 days. माय गॉड. Okay, and post that it was a very tiresome journey where I had to learn to walk again. Okay, मैं सीढ़ी चढ़ नहीं पाता था, चल नहीं पाता था. तो फिर मुझे तकरीबन लगा 9 से 10 महीना वापस रिहेबिलिट होने के लिए. ओके. रिहेबिलिट होने के लिए लगा. एंड ये एक्सीडेंट हुआ था जुलाई 2006 में. बाय द टाइम आई कुड बी रेडी अगेन टू बी इन द फील्ड, टू बी इन द ऑफिस, इट वाज ऑलरेडी इन द अप्रैल 2007. ओके, these many months I was out of action, but there was a great support from family, office, friends, everywhere. And had that determination, that will, that I had to come out of it. Okay, there's no option. And what I strongly believe is that life is 10% what happens to you, and 90% is how do you react to it. Okay. And I choose, एब्सोल्युटली. yeah. And एब्सोल्युटली. I choose to react to this event positively and say that, well, I can't. Uh, this is something which I did not have any control on. This event was destined to happen. Okay, यस. I cannot curse anyone for why this has happened to me, but how I react to this event, okay, I would determine my destiny, determine my destiny in my future course. So I decided to react to it positively, take it positively, learn from it. Okay, and what happened is, since there was so much of struggle involved into my life in Mumbai in earlier days. Okay, I started to take life very seriously, ओह. and then I realized that days are numbered, and you have to live with a lot of fun. Okay, so rather than being serious, I became sincere, and I started enjoying life. Okay, so that event actually changed, the and kind of define who am I today. Okay, I'm not serious, I'm sincere. Okay, and I started enjoying life. Okay, and started respecting people. Okay, and I think became more human after that event, and kind of realized that the days are numbered on this earth. Okay. एब्सोल्युटली. Okay, so you have to live every day with a lot of fun, and while you're working, you also need to be fun, be sincere, but not be serious. Okay, and the kind of support that I received, uh, or the maybe emotional, physical, whatever it may be. Okay, also shaped me, saying that I have to also take care of others. Okay, एब्सोल्युटली. so that's where a lot of sympathy and empathy got cultivated. Okay. So I think that was one event to large extent which has shaped up my life later on. And largely who am I today reflects to large extent is reflection of that event in terms of my mental makeup, and how I how I live my life, and how I'm uh, taking ahead, moving ahead, and meeting the new looking for new challenges in the life. I think Rishi, I don't know. I'm absolutely speechless. मेरे पास वर्ड्स नहीं है. बट आई कैन से वन थिंग दैट हम
बहुत सारी कहानियां पढ़ते हैं या बहुत सारी फिल्में देखते हैं या बहुत कुछ सुनते हैं, लेकिन अभी जो आप यहाँ पर मेरे साथ बैठे हो, आई थिंक यू आर आवर रियल लाइफ हीरो, एंड you are somebody whom we can definitely call a miracle man. ये ये ऐसा है ऋषि कि छोटी छोटी परेशानियों से लोग डर जाते हैं, छोटी छोटी मुश्किलों में लोग हार जाते हैं, गिव अप कर देते हैं। एंड जिस कंडीशन में आप थे, उस कंडीशन में ये सोच पाना कि आई वांट टू फाइट दिस एंड आई वांट टू कम बैक इन लाइफ, itself is a very big thing, Rishi. वेरी वेरी बिग थिंग। एंड मैं उन सभी लोगों का यहाँ पर धन्यवाद करता हूँ जिन लोगों ने आपको उस वक्त सपोर्ट किया। फिजिकली तो थे ही, लेकिन मेंटल सपोर्ट भी, आपके परिवार के लोग, आपके फ्रेंड्स, आपके कोलीग्स, आपकी एंटायर कंपनी, मोतीलाल जी आपने कहा खुद आते थे। मैं उन सभी लोगों का धन्यवाद करूंगा कि आपकी सहायता की उन्होंने, आज हम आपसे बात कर पा रहे हैं। अमेजिंग। एक एक प्रश्न ऋषि मैं पूछना चाहता हूं कि जब आपको ये बात पता चली कि दिस वाज अ बॉम्ब ब्लास्ट एंड इट वाज अ टेररिस्ट अटैक, कभी आपको ये, आपने कहा कि बड़ी आसानी से आपने कहा कि बस ये एक इवेंट हुई विच वाज डेस्टाइन्ड टू हैपन, बट कभी ऐसा आपको उस बात को लेकर के उन उन लोगों को या उन लोगों के ऊपर कभी गुस्सा नहीं आया, या कभी ऐसा नहीं लगा कि ये मानवता के खिलाफ है ये सारी बातें? नहीं, वो स्वाभाविक है कि ऐसे विचार आए, लेकिन मतलब दे आर नॉट ऑक्यूपाइंग large part of my this mental capacity. Okay, being human, and being fed with a lot of information through media and surroundings, some of those thoughts did cross over my mind, but वो इतना कभी अफेक्ट नहीं किया। ओके। और मुझे ऐसा लगता है मैं इवेंट से डरा भी नहीं। मुझे ये बोला भी फैमिली वालों ने भी कि आई शुड स्टॉप गोइंग बाय ट्रेन, तो अच्छा। यू माइट रिविजिट द ट्रॉमा। ओके। पर अच्छा। हाँ, मुझे मुझे फिर भी मैंने डिसाइड किया मैं ट्रेन से ही जाऊंगा। ओके। और फिर मैं जब पहली बार ऑफिस गया तो वापस मैं अपना बोरीवली स्टेशन से ट्रेन पकड़ा जी। और मैं ऑफिस गया। ओके, फर्स्ट इट वाज लिटिल चैलेंजिंग फॉर मी टू डू दैट, बट मतलब मुझे जाऊंगा ऑफिस और मैं ट्रेन से ही जाऊंगा, देन आई केप्ट ऑन डूइंग इट। And I put a brave face in line of that adversity and face that challenge. And today there is no even, I mean, that event is not even part of my psyche. Okay, largely because kind of, I when I revisited all the places, and kind of tried removing the stresses, the traces of that event from my mind through, through whatever I could do. So it's very rarely, even unless and until someone reminds me that something like that happened, I kind of remember that event. Okay. आउटस्टैंडिंग ऋषि, दिस इज आउटस्टैंडिंग। अभी अभी कोई, आपने दिखाया कि एम्पुटेट आपकी फिंगर्स हो गई है, इसके अलावा और कोई ऐसा इम्पैक्ट जो अभी भी आप महसूस करते हो उस इवेंट को लेकर देखिए के? क्या हुआ उस इवेंट के बाद में कि साउंड वाज सो लाउड, हाँ। तो मेरी हियरिंग कैपेबिलिटीज अफेक्ट हुई है पूरा उसमें। ओह। हाँ, तो पूरा जो लेफ्ट का जो कान है हाँ। उसमें आई थिंक it was there, the hearing was there, but over the period, it started to deteriorate. Okay. ओह। And अच्छा। so far I have already had 3 operations in my ear. ओह। तो मतलब I cannot hear without hearing aids. ओके, ओह हो, अच्छा। वो मैं भी हियरिंग एड यूज करता हूँ, और लेफ्ट में तो आई थिंक barely 10-20% हियरिंग इज लेफ्ट। ओ माय गॉड।
तो और राइट में आई थिंक टू द एक्सटेंट ऑफ 60-70%। तो मैं हियरिंग एड नहीं लगाऊंगा तो मैं आपसे बात भी नहीं कर पाऊंगा। माय और गॉड। उससे भी बड़ी प्रॉब्लम हुई ये फरवरी यही साल में हाँ 2023 में, सिटिंग एट द दिल्ली एयरपोर्ट, हाँ। सडनली मेरी 100% हियरिंग चली गई दोनों कान की। व्हाट आर यू सेइंग? हाँ, दोनों आई, मतलब फॉर एटलीस्ट 1 मंथ आई कुडंट हियर एनीथिंग। माय गॉड। I think it was all the after effect of that blast event. The age is the age is catching up. I think some of that has started to reflect in a severe fashion. But what happened is that again, तब तो मुझे एक्सीडेंट में इतना नहीं लगा था, इतना वो हाँ। ट्रॉमा नहीं, पर मुझे ये जब मैं नहीं सुन पाया, and it started actually affecting my work. I Oh, was a I'm little sorry. dejected, and I was a little depressed for about couple of months. Okay, that why Oh, did happen to me? But again, I took it head on. Okay, I got immersed myself in the work. Okay, luckily some of that hearing came back, not exactly the what it used to be before February, but at least with hearing aids I can manage my day's affair. But severely hampered now, say in a group setting. Okay, I'm not able to communicate because 5-6 people talking simultaneously, the hearing aid doesn't support. So it's only oh. 1-to-1 or 1-to-2 conversation that I can handle. Okay, so it's a big hit also that in a group setting I had to keep quiet. I'm started to avoid little bit of group settings where not many people are there and the discussion is happening. So I still do conduct a lot of seminars for the investors. Okay, yes, the last week itself I did once two seminars in Ahmedabad, one for investors and one for IFA. But I could manage it because there I was speaking. Ah. But okay, but if a discussion kind of thing, I am not able to manage. But these things are not playing. I mean, it pinches it somewhere. Okay, but it's not affecting my morale, my determination to move ahead in the life. So, when this is a new addition to the the problems that I already had, but I think it did affect me mentally for a couple of months. But I think to large extent, this event is also behind is behind me, and I'm on my so work the determination to move forward, and I still believe that future would be much better than what it is today. Is propelling me ahead. सबसे बड़ी बात ऋषि, हम आपसे आज जो सीख रहे हैं वो ये है कि इतनी भयंकर परिस्थिति में भी इंसान किस तरह से पॉजिटिव रह सकता है, किस तरह से ऑप्टिमिस्टिक रह सकता है। माय गॉड। मैं बयान नहीं कर पा रहा हूँ। मैं बयान नहीं कर पा रहा हूँ। Thank you. और आप अभी एक बहुत ही सीनियर पोजीशन पर हैं, और बहुत बड़ा पोर्टफोलियो आप संभालते हैं। तो अभी अभी क्या आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं ऋषि? तो अभी मैं मोतीलाल ओसवाल में एग्जीक्यूटिव ग्रुप वाइस प्रेसिडेंट हूँ। ओ। ओके, और मैं यहाँ पे ब्रांच जो ब्रांच जो हमारा वर्टिकल जी है मोतीलाल ओसवाल, जी उसका डिस्ट्रीब्यूशन मैं हेड करता हूँ। तो डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब है म्यूचुअल फंड, जी पीएमएस, जी इक्विटी, फिक्स्ड डिपॉजिट, बॉन्ड्स, जी। सबका डिस्ट्रीब्यूशन इन्वॉल्व होता है। इसके अलावा रिसेंटली 4 months बैक आई वाज गिवन एन अपॉर्चुनिटी, एडिशनल रोल ऑफ हेडिंग आईएफए बिजनेस, आल्सो आईएफए डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस। ऑल राइट। अभी मेरी जो टीम है, जो जी। ब्रांच साइड में, वो 125 लोग मेरे साथ काम करते हैं। और जो आईएफए डिस्ट्रीब्यूशन में तो मैं 7,200 आईएफए संभालता हूँ। ओ तकरीबन उस टीम में और एडिशनल 50 लोग हैं। ओ हो। इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप संभालते हो। आपका अभी मैं चेहरा देख रहा हूं, आपके चेहरे पर मुस्कुराहट है। अभी भी आप इतनी बढ़िया स्माइल आपके चेहरे पर है ऋषि। आई थिंक हम सबको आपसे बहुत कुछ सीखना है। बहुत कुछ सीखना है। I'm also learning all the time.
Okay, we all can learn from each other. Okay, Absolutely. that quest to do better every day. Okay, being optimistic that future would be much better than today. And life is like 10% what happens to it and 90% what it is. These things that I internalized and that propels me to look forward to future with a lot of optimism. Absolutely. Also, one thing which which is pinned on my on my table is that courage to start, will to endure, and resolve to finish. वाह, वाह। एक बार हमारे दर्शकों के लिए फिर से रिपीट कीजिए। आई थिंक बहुत बड़ी बात आप बोल रहे हो। Courage to start, will to endure, यस। and resolve to finish. वाह, अमेजिंग, अमेजिंग। मुझे That is लगता है what still there's a pin down. I mean, and I look at this every day, this quote, and that gives me a lot of power to move ahead in life. यू आर लिविंग दीज थिंग्स इन लाइफ ऋषि। इट्स नॉट जस्ट पिंड में बी ऑन द वॉल, बट आप उसको हर दिन जी रहे हो इस बात को। वाह ऋषि, मतलब शब्द मेरे कम पड़ रहे हैं। मैं स्ट्रगल कर रहा हूं इस वक्त आपसे बात करने के लिए। और पता नहीं, शायद मैं ऐसी कोई परिस्थिति में होता तो मैं किस तरह रिएक्ट करता, लेकिन हाँ, एक बात आज के बाद ये पक्की है कि जब आपकी कहानी सुनते हैं तो ऐसा लगता है कि हमारे जीवन में तो कोई ऐसी परिस्थिति कभी नहीं आई जिसकी वजह से हम हार जाएं या हताश हो जाएं। और आगे भी वी प्रॉमिस यू ऋषि दैट यू विल कीप फाइटिंग, राइट? Thank you, Manish. Thank and you. and we have learned a lot from you, Rishi, today. um, and I'm sure our viewers, they would have taken big learnings as well as we have taken. And हमारी एंटायर टीम जो है कहानी हम सब की पूरी टीम की ओर से ऋषि, आपको हम बस ईश्वर से प्रार्थना करेंगे कि आपको हमेशा ही हेल्दी रखें और आपके परिवार पर, पूरे परिवार पर अपनी कृपा दृष्टि ईश्वर बनाए रखे। Thank you, Manish. हाँ। और हम बात करते रहेंगे, मिलते रहेंगे और हम आपसे प्रेरणा लेते रहेंगे ऋषि। Thank you so much, Manish, for your time and the entire team of Kani Hum Sabki. I really appreciate for bringing my story out, and I would be more than willing to help you out in whichever way I can help you out. And It's you have our pleasure. It's our pleasure, Rishi. In spite of your busy schedule, you took out time for us, and thank you so much. Thank you so much for that, Rishi. thank you so Thanks much. so much. Thank दोस्तों, ऋषि बोबरा की इस कहानी ने हमें विभिन्न स्तरों पर प्रभावित भी किया है और प्रेरित भी किया है। हमने इनके जीवन से कई सारी बातें सीखी और उनमें से कुछ बातें हैं। सबसे पहली बात, लाइफ इज ऑल अबाउट कंटिन्यूअस लर्निंग एंड मेकिंग चॉइसेस। हमें हमारे जीवन में कई सारे चॉइसेस मिलते हैं, लेकिन हमने ये सीखा कि हमें सही चीजों का चुनाव करना है। और उसके साथ साथ एक और बात, इन स्पाइट ऑफ लाइफ गिविंग मल्टीपल चॉइसेस, फेलियर इज नेवर एन ऑप्शन। हमें कभी भी गिव अप नहीं करना है, हमारे लक्ष्य की ओर आगे बढ़ते रहना है। ऋषि के जीवन में भी ऐसा बहुत कुछ हुआ जहां पर अपने फैमिली बिजनेस को छोड़कर उन्होंने एक अलग स्ट्रीम का चुनाव किया अपने करियर को बनाने के लिए। साइंस में ग्रेजुएशन करने के बाद कॉमर्स में आना और एक चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना, और एक चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के बाद जहां एक बहुत नेचुरल इंक्लिनेशन होता है कि कोई एक व्यक्ति ऑडिटर बनकर काम करे, वहां ऋषि ने सेल्स को चुना अपने करियर के लिए। ये एक बहुत ही अनकन्वेंशनल चॉइस थी, लेकिन ऋषि बोबरा ने हमें यही सिखाया कि जो आपका पैशन है वही आप करें और वही आपकी चॉइस हो। दूसरी बात जो हमने सीखी वो ये थी, जो कि ऋषि बोबरा ने कही, 10% जो है
वो हमारे हाथ में नहीं होता और वो होती है घटनाएं जो हमारे जीवन में होती है, लेकिन 90% हमारा अपना रिएक्शन होता है उन घटनाओं को लेकर के। ऋषि बोबरा के साथ यही हुआ, एक ऐसी दुर्घटना हुई, लेकिन ऋषि बोबरा ने कहा ये तो 10% था, 90% उनके हाथ में था। और जैसे उनके साथ तो ऐसा हुआ कि इस दुर्घटना ने बिल्कुल उनके जीवन को मानो रीबूट कर दिया था। हर बात को उन्हें फिर से शुरू करना पड़ा। जैसे एक छोटा बच्चा चलना सीखता है, ठीक उसी तरह ऋषि बोबरा को भी फिर से इस दुर्घटना के बाद चलने की शुरुआत करनी पड़ी और अपने जीवन को आगे बढ़ाना पड़ा। हम यही कहते हैं कि जिस तरह ऋषि बोबरा ने किया, हर घटना में हम किस तरह से रिएक्ट करते हैं ये हमारे हाथ में होता है और ये 90% बात होती है। तीसरी बात जो हमने उनसे सीखी वो ये कि लाइफ इज ऑल अबाउट करेज। दोस्तों, हमारे जीवन में कई सारी ऐसी घटनाएं, दुर्घटनाएं होती रहती है और जब भी ऐसी कोई घटना होती है तो हमसे यही कहा जाता है कि आप उस घटना को भूल जाओ, आप अपने भूतकाल को भूल जाओ। लेकिन हकीकत यही है कि इस तरह पास्ट को भूलना ये तो बिल्कुल मुमकिन नहीं होता। हाँ, जिस तरह ऋषि ने किया, हम उसी तरह से पास्ट के साथ एक पीस बना सकते हैं। जैसे यहां पर भी ऋषि से ये कहा गया था कि वो फिर से ट्रेन में सफर ना करें क्योंकि वो दुर्घटना ट्रेन में हुई थी। लेकिन ऋषि ने कहा नहीं, यदि मुझे अपने इस डर को ओवरकम करना है तो मुझे अपने इस डर को फेस करना ही होगा। और इस तरह ऋषि ने फिर से ट्रेन से ट्रैवल करने की शुरुआत कर दी। और हम इससे यही सीखते हैं कि डर कर बैठना या भूतकाल को लेकर एक रिजेंटमेंट अपने मन में बनाए रखना, इससे तो हमारा जीवन आगे नहीं बढ़ सकता। और बस यही बात है, लाइफ इज ऑल अबाउट बीइंग करेजियस। चौथी बात जो हमने ऋषि की कहानी से सीखी है वो ये है कि लाइफ इज अबाउट ऑप्टिमिज्म, होपिंग फॉर द बेस्ट बट बीइंग प्रिपेयर्ड फॉर द वर्स्ट। इस घटना ने बहुत बड़ा इंपैक्ट ऋषि पर किया है। जैसे उन्होंने कहा कि उनकी जो हियरिंग एबिलिटी है ये बहुत ज्यादा कम हो गई है और आज भी बिना हियरिंग एड के वो सुन नहीं पाते। लेकिन इस बात को लेकर उन्होंने हार नहीं मानी या हताश होकर बैठ नहीं गए। उन्होंने अपने इस चर्चा में कहा भी कि उनका भविष्य आज जो है उससे भी अच्छा ही होने वाला है। मानो ऋषि हमसे ये कह रहे थे, जैसे उनके चेहरे पर कई सारे घाव के निशान थे और ये जो ना सुनने की एक डिसेबिलिटी हो गई है, जैसे ये घाव और ये डिसेबिलिटी उन्होंने मानो एक गहने की तरह अपने शरीर पर पहन रखे हों। तो हमने ऋषि से यही सीखा कि लाइफ इज अबाउट बीइंग ऑप्टिमिस्टिक। पांचवी बात, लाइफ इज अबाउट एम्पैथी। दोस्तों, जब ऋषि हॉस्पिटल में थे और ये इस दुर्घटना से लड़ रहे थे, तब उनके परिवार वाले, उनके मित्र, उनके ऑफिस के कलीग्स और यहां तक कि उनकी कंपनी के चेयरमैन मोतीलाल जी उनसे मिलने आया करते थे। इन सभी लोगों ने इनकी इतनी देखभाल की और ऋषि ने कहा कि इस दुर्घटना के बाद एक बात उनकी समझ में आई कि लाइफ इज अबाउट बीइंग एम्पैथेटिक। दोस्तों, परिवार तो हमारी मदद करते ही हैं, लेकिन हमारे दोस्त और ये जो हमारी कंपनी के लोग जब हमें आकर के इतनी सारी सांत्वना देते हैं, इतनी वार्मथ देते हैं, हमारा ध्यान रखते हैं, हमारा ख्याल रखते हैं, तो यही दिखाता है कि जीवन में एम्पैथी कितनी आवश्यक है, विच मीन्स लाइफ इज अबाउट बीइंग एम्पैथेटिक। तो दोस्तों, आज ऋषि की इस कहानी से जो सबसे बड़ी सीख हमने ली है वो यही है कि हम सब भी कहीं ना कहीं ऐसी ही बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन से शायद गुजर रहे होंगे जो कहीं ना कहीं हमें मृत्यु तुल्य लग रही होगी। वो कोई फाइनेंशियल सिचुएशन हो सकती है, वो कोई फिजिकल डिफिकल्टी हो सकती है, वो कोई इमोशनल लेवल पर डिफिकल्ट सिचुएशन हो सकती है। लेकिन एक बात जो ऋषि ने हमें सिखाई, यदि उसको हम याद रखें तो हम हर ऐसी परिस्थितियों से पार हो सकते हैं। और वो जो बात ऋषि ने हमसे कही वो यही थी, करेज टू स्टार्ट, विल टू एंड्योर एंड रिजॉल्व टू फिनिश। यदि हम इसी को समझकर अपने जीवन में इसको ला दें तो हम ऐसी हर मृत्यु तुल्य परिस्थिति से बाहर जरूर निकल सकते हैं। दोस्तों, एक ऋषि बोबरा आपके अंदर है, एक ऋषि बोबरा मेरे अंदर भी है। जरूरत है हमें उन्हें पहचानने की, और यदि हमने ये कर दिया तो ये बनेगी आपकी कहानी,
ये बन जाएगी मेरी कहानी और इस तरह ये बनेगी कहानी हम सबकी। हमारा आज का ये वीडियो यदि आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने दोस्तों के साथ इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने आपके लिए एक फूड फॉर थॉट लिखा हुआ है, तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, उसे पढ़िए और कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट्स जरूर लिखिए। यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत इसे सब्सक्राइब भी कर दीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे नए वीडियोस आप तक तुरंत पहुंच सकें। तो बहुत जल्द हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए रियल लाइफ हीरो के साथ। तब तक के लिए प्लीज टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ। नमस्कार।